यो न हर्षति न द्वेष्टि न सोचति न कांक्षति शुभाशुभ परित्यागी भक्तिमान्य सब में प्रिय। भगवान श्री कृष्ण कह रहे हैं, जो न कभी हर्षित होता है, न द्वेष करता है, न शोक करता है, न कामना करता है, तथा जो शुभ और अशुभ संपूर्ण कर्मों का त्यागी है, वह भक्ति युक्त पुरुष मुझको प्रिय है। तो दोस्तों, इस आज के विचार के साथ हम लोग द हिंदू न्यूज़पेपर एनालिसिस डिस्कशन स्टार्ट करने वाले हैं। ये देखिए, मैप इमेज ग्राफ प्रैक्टिस में हम लोगों का क्या आ जाने वाला है। उज्बेकिस्तान, इसकी कैपिटल सिटी है ताशकेंत। यहाँ पे आप देख लीजिए, ये मैप में ताशकेंत दिख रहा है। इसकी बाउंड्री जो होती है, इधर देखिए तुर्कमेनिस्तान है, यहाँ पे देखिए आपको हल्का अफ़गानिस्तान से मिल रहा है, इधर तजिकिस्तान है, यहाँ पे देख लीजिए किर्गिस्तान है, ये कजाकिस्तान बताया। तो ये थोड़ा कुछ आप लोगों को देखते रहना पड़ता है डेली। ये एक जो होता है आपको सर्वे किया गया है, उस सर्वे में पता चला है कि देखिए जो टॉप जो होती है, इसमें 100 जो होता है मूवी के बारे में बताया गया है कि जो कि नॉन इंग्लिश मूवी है, ठीक है, जो हिंदी में इंग्लिश में नहीं बनाई गई है। तो उसमें जो होते हैं इंडिया की एक ही मूवी है, वो भी बंगाली मूवी। सत्यजीत रे जो ग्रेट डायरेक्टर हैं, उनके जो पाथेर पंचाली मूवी जो है, उसे 15वां स्थान दिया गया है। और अगर टॉप में बोला जाए तो 7 समुराई है। जब भी मौका मिले देख सकते हैं। आगे चलिए, ये आप लोग समझिए माइंड मैप के लिए दिया जा रहा है। यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, ये वर्ल्ड मैप है। डिफरेंट कंट्रीज़ को आप लोगों को देखना है, डेली दिया जाता है। ओशन करंट है, ये फिजिकल मैप है। देन ये इंडिया का मैप है। और जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये हम लोगों का दोस्तों आज का पैटर्न रहने वाला है। चलिए स्टार्ट करते हैं नेशनल न्यूज़ से। फर्स्ट न्यूज़ देखिए क्या आ रहे हैं। अभी एक्चुअली जो आसाम में जो नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन जो हो रहा है, और इससे लेकर डिफरेंट टाइप की प्रॉब्लम आ रही है। तो उसी में देखिए बताया जा रहा है ऐसा कि जो किलिंग हुआ है लास्ट वीक 5 बंगाली विलेजर्स का, तो फिर इसमें रोल बताया जा रहा है कि ऐसा नहीं है कि जो बंगाली पर्सन है वो हमेशा से जो होते हैं कि वो असम के साथ मिलजुल कर रहे हैं। एक बहुत ही अच्छा एग्जांपल दिया गया है, देखिए रॉय साइकिल स्टोर का। इन्होंने जो होता है कैसे उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक शॉप में कन्वर्ट हुआ। और बात यहाँ पे शॉप कन्वर्ट का नहीं है, आप लोग सोच रहे होंगे। अल्टीमेटली इन्होंने क्या हुआ कि जो होता है कि साउंड रिकॉर्डिंग जो होता है करना स्टार्ट किया। और वो बताया जाता है कि ये जो होता है कि वहाँ की जो होता है साउंड रिकॉर्डिंग के लिए काफ़ी जो होता है पॉपुलर म्यूजिकल जो होता है शकुंतला, वो माना जाता है कि फर्स्ट प्रोडक्शन था इन आसामीज में, समझ रहे हैं। तो ये बताया जा रहा है कितना योगदान है। तो कुल मिला जुला के देखिए यही बात होता है कि हम लोग देखिए मिलजुल कर रहते हैं। अगर आप डिफरेंस खोजने बैठोगे तो आप अपने 2 उंगली में भी तो देख लो, कभी क्या होता है कि एक होता है क्या, डिफरेंस तो होता ही होता है। आप देख लो कि एक ही जो होते हैं माँ के 2 बेटे, उसमें भी या बेटियाँ, तो उसमें भी डिफरेंस है। मतलब बोलने का तो ये कि जब आपके खुद में डिफरेंस है तो होगा। तो हम लोगों को सबके साथ मिल के रहना पड़ता है। और उसके बाद जो डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टी, तो आप लोग जानते हैं कि वो भी अपने बेनिफिट के लिए उस हिसाब से उकसाते हैं। तो हम लोगों को देखिए अपने हिसाब से करना है कि मिलजुल कर रहना है। मनेका गांधी स्लैम्स घाट, एक्चुअली देखिए कल भी मैंने आपको बताया था कि ये जो एक बाघिन है अवनी, उनका जो होता है कि मर्डर कर दिया गया है। और ये जो होता है कि स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा ऑथोराइज किया गया था, लेकिन इसमें काफ़ी कुछ जो होता है प्रॉब्लम आ रहा है। पहले कि जिन्हें जो होता है इसके लिए दिया गया था मारने के लिए, वो नहीं, उनके जो होता है बेटे ने जो होता है कि उसको मारा। और तो ये एक तरह से इलीगल हुआ। दूसरा कि ऐसे भी जो होता है कि वो जो बाघिन जो थी, उन्हें बताया जा रहा है कि उन्होंने लगभग 13 लोग को खा लिया था। तो आप जो होता है कि उन्हें ट्रंक्विलाइजर मतलब उन्हें बेहोश वगैरह करके तो उसे पकड़ सकते थे ना। तो ये चीज़ जो होता है मारना नहीं, लेकिन इन्होंने जैसा बताया कि देखिए हम लोगों ने कोशिश किया था, लेकिन एक्चुअली वो क्या हुआ कि मिस हो गया, नहीं लगा उसे। उसके बाद उसने अटैक किया, तो हम लोगों ने सेल्फ डिफेंस में उसे मारा। आगे चलिए, चाइना जो होता है बैक्स पाकिस्तानी क्वेस्ट फॉर पीस। तो अभी मैंने जैसा आप लोगों को बताया था कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जो होते हैं इमरान खान जी चाइना गए हुए हैं। वहाँ पे वहाँ के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग से भी मिले। ये अभी चाइना के जो प्रीमियर होते हैं, प्राइम मिनिस्टर जो बोलते हैं, वो हैं ली केक्यांग जी। तो ये लोग बता रहे हैं कि हाँ, हम लोगों का जो होता है इंडिया के साथ जो होता है, आपका जो भी प्रॉब्लम है आप लोग उसे सॉल्व कीजिए बायलैटरली मिलकर।
फिर एनएसजी और जो काउंटर टेररिज्म में है हम आप लोगों का सपोर्ट कर रहे हैं। और पाकिस्तान जो मतलब जिस हिसाब से इंडिया के साथ शांति बनाए रखना चाह रहा है ये वो, उसका हम काफ़ी सपोर्ट करते हैं सारा कुछ। और हम रोल इन सार्क में मतलब जैसा कि पाकिस्तान हम लोगों को सपोर्ट करता है। सार्क क्या होता है? साउथ एशियन एसोसिएशन फॉर रीजनल कोऑपरेशन। इसमें आप लोगों को बता दूं 8 कंट्रीज है, इसमें चाइना नहीं है। चाइना क्या होता है? इसमें ऑब्जर्वर स्टेट है। तो ये बोल रहे हैं कि इसमें तो हम लोगों को इंडिया तो अधिक देगा नहीं अधिक से करने का, लेकिन पाकिस्तान जितना हम लोगों को सपोर्ट करता है काफ़ी अच्छा है। यही कुछ अल्टीमेटली वही है कि मतलब चलो मैं तुम्हारे बारे में अच्छा बोलता हूँ, तुम मेरे बारे में अच्छा बोलो, काम दोनों को कुछ नहीं करना है। समझ गए ना? अल्टीमेटली वही है। पाकिस्तान चाइना की बढ़ाई कर रहा है, चाइना पाकिस्तान का। आगे चलिए एडिटोरियल डिस्कशन में देख लेते हैं। आइज वाइड शट किलिंग इन अपर आसाम। अभी वही जो हुआ हम लोगों ने अभी जो देखा था, न्यूज़ डिस्कशन किया था, वही आज आर्टिकल में भी आया है। तो इसमें भी वो बताया जा रहा है कि जैसे कि बीजेपी जो होता है दो चीज़ को, एक जो होता है सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल जो 2016 है, इसे पास करने के लिए जो होता है काफ़ी कोशिश कर रहा है। इसमें होगा क्या ना एक्चुअली कि जो भी हमारे नेबर से हैं जो माइनॉरिटीज़ में हो गए, जैसे कि हिंदू, सिख्स, क्रिश्चियंस, जैन, पारसी, इन लोगों अगर इंडिया में आते हैं तो उन्हें सिटीजनशिप जो होता है दिया जाएगा, लेकिन जो मुस्लिम्स हैं उन लोगों को नहीं दिया जाएगा। तो इसको लेके कंट्रोवर्सी है। क्यों? क्योंकि हम लोगों के आर्टिकल 14 में जो होता है ना राइट टू इक्वलिटी बोला गया है, तो राइट टू इक्वलिटी के हिसाब से सभी को देना चाहिए। लेकिन ये जो होता है कि तो थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रहे हैं। फिर उसके बाद देखिए ये जो एनआरसी जो होता है उसको लेकर भी जो होता है डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज़ का जो होता है डिफरेंट ओपिनियन था, लेकिन अल्टीमेटली जो भी हो वहाँ हो रहा है। और उसके बाद लगभग 40 लाख लोग जो होते हैं जो अपडेटेड लिस्ट आई थी उसमें छूट गए थे। उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट ने और चांस दिया और अभी कुछ और भी बोला है कि ठीक है 4-5 डॉक्यूमेंट और अलग से दिया है कि ये भी दिखा के आप कर सकते हैं। तो ये भी एक अच्छा तरीका है, क्योंकि देखिए अगर आप उन लोगों को छूट जाएंगे तो ये फिर जो होता है देश की जो होता है लॉ एंड ऑर्डर और डिफरेंट टाइप के लिए बहुत ही इशू हो जाएगा। मॉब रूल अब पाकिस्तान में जो होता है ये हमेशा होता ही रहता है। तो अभी फिर से ऐसा ही आया है। आसिया बीबी जो कि एक क्रिश्चियन लेडीज हैं, उन्हें जब सुप्रीम कोर्ट ने छोड़ा तो उसके बाद वहाँ के जो क्या बोलते हैं एक्सट्रीमिस्ट इस्लामिस्ट हैं उन लोगों ने, क्योंकि तभी देखिए इस्लामिस्ट को आप एक्सट्रीमिस्ट नहीं बोल सकते हैं, लेकिन इसलिए जो एक्सट्रीमिस्ट वाले हैं उन लोगों ने क्या किया कि पूरी तरह से बोलिए पाकिस्तान को शट डाउन कर दिया। और अल्टीमेटली जो होता है कि वहाँ की जो गवर्नमेंट और मिलिट्री जो होता है उन लोगों को उनके सामने जो होता है बोलिए तो क्या कहते हैं झुकना पड़ा। और उन लोगों ने एक डील साइन किया। उस डील के तहत क्या होगा कि आसिया बीबी को अब पाकिस्तान से बाहर जाने नहीं दिया जाएगा। फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में वो लोग क्या कर सकते हैं रिव्यू पिटीशन दायर कर सकते हैं। उस रिव्यू पिटीशन के तहत कि फिर कि उन्हें जो होता है जो क्या उन्हें जो क्या फांसी की सज़ा दी गई थी वो बरकरार रखा जाए। ठीक है, तो ये सारा कुछ है। और इसमें तो जैसा हम लोगों ने पहले भी डिस्कशन कर ही लिया है कि काफ़ी जो होता है एक मिनिस्टर तक भी मारे गए हैं। यहाँ पे आ रहा है कि देखिए जैसा कि मिड टर्म इलेक्शन होने वाला है अमेरिका में 6 नवंबर को ही होगा, कल होगा। तो इसमें टोटल जो होता है मैंने कल बहुत ही डिटेल में बताया था कि 435 सीट्स होते हैं वहाँ के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में। तो वो टोटल सीट के लड़ा जाएगा। हमेशा 2 साल में इलेक्शन होता है। सीनेट्स में 100 सीट होते हैं। अमेरिका में 50 स्टेट्स हैं, तो हर स्टेट से 2 होते हैं। उसमें से 35 सीट्स के लिए अभी इलेक्शन होगा। तो फिर बात किया जा रहा है कि अधिक चांसेस है कि जो डेमोक्रेट्स हैं उनका जो होता है मेजोरिटी हो जाएगा। डोनाल्ड ट्रंप जी जो होते हैं वो रिपब्लिकन के हैं, बराक ओबामा डेमोक्रेट के हैं। ये थोड़ा ध्यान रखिए, इससे आप लोगों को मोटा मोटी याद रहेगा। जैसे कैसे यहाँ पे याद रहता है ना आप लोगों को, ये तो इंडिया है तो आप लोगों को इजीली याद हो जाता है कि नरेंद्र मोदी बीजेपी के हैं और राहुल गांधी कांग्रेस के हैं। लेकिन वो थोड़ा इंटरनेशनल है तो आप लोगों को और भी छोटे मोटे पॉलिटिशियन के नाम से भी याद होता होगा, लेकिन यहाँ पे तो अधिक आप लोगों को पता नहीं होगा। इसलिए डोनाल्ड ट्रंप और बराक ओबामा जी से याद रखिए कौन किस पार्टी के हैं। वहाँ 2 मेन पार्टी होती है। तो यही कुछ बताया जा रहा है। फिर साथ में ये बताया जा रहा है कि देखिए ट्रंप जी का जो होता है उम्मीद उनकी पार्टी का जीतने का कम है, क्योंकि देखिए उनका जो पॉलिसी है लोगों को काफ़ी कुछ पसंद नहीं आ रहा है। जैसे जज जो ब्रेट कवानॉफ थे उनके अगेंस्ट जो होता है सेक्सुअल असॉल्ट का एलिगेशन लगा था, उसके बावजूद भी उन्होंने उनका नॉमिनेशन किया और अल्टीमेटली सीनेट में बहुत ही मुश्किल से वो जीत पाए हैं, क्योंकि अभी उनकी मेजोरिटी थी। लेकिन अभी इस इलेक्शन के बाद ऐसा माना जा रहा है कि वहाँ से भी उनकी मेजोरिटी शायद ख़त्म हो जाएगी और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में तो ख़त्म होगी ही होगी। तो देखते हैं क्या होगा।
इल्यूजन ऑफ कंट्रोल साइकोलॉजी। एक्चुअली ये एक टर्म है। इस टर्म में क्या होता है कि लोग को ये बिलीव हो जाता है कि हाँ, सारा एक्सटर्नल इवेंट को हम लोग क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। पर्टिकुलरली ये जो गैम्बलर लोग होते हैं, जुआरी, वो लोग ऐसा सोचते हैं, क्योंकि ये एक्चुअली होता है एक लक के साथ, लेकिन वो लोग सोचते हैं कि नहीं, ऐसा क्या कहते हैं कि हम लोग जो होता है कि इस चीज़ को जो होता है कि करेंगे और उसके बाद हम लोग मतलब अंधविश्वास टाइप का चीज़ जो होता है वैसा ही समझिए। ये टर्म को जो होता है फर्स्ट 1975 में एक पेपर अमेनकर साइकोलॉजी जो इलेन लैंगर हैं उनके द्वारा ये टर्म नाम दिया गया था। आगे चलिए इंटरनेशनल न्यूज़ में देख लेते हैं। अभी देखिए पूरी तरह से वही मिड टर्म इलेक्शन छाया हुआ है, क्योंकि अमेरिका में देखिए छोटा मोटा भी कुछ होता है तो बहुत कुछ हो जाता है, और फिर वही चीज़ है, टोटल सीट वगैरह जो होता है मैंने आप लोगों को बता दिया है। इंडियंस भी जो होते हैं काफ़ी इलेक्शन में हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव और सबके लिए खड़े हैं। आसिया बीबीज हस्बैंड प्लीड्स फॉर एजाइलम। तो यहाँ पे देख फिर से ये जो आसिया बीबी का केस है, तो उनके जो हस्बैंड है और उनकी जो बेटी हैं अभी आपको यूके में रह रहे हैं, तो इनके जो हस्बैंड है आसिया बीबी के, वो ने एक वीडियो मैसेज जारी किया है और बोला है कि यूएस, यूके और कनाडा को कि हेल्प कीजिए हम लोगों का, हमारी जो फैमिली है वहाँ से बाहर जाने के लिए। क्योंकि जैसा मैंने आप लोगों को बताया कि एक डील जो हुआ है, वो डील के तहत जो होता है आसिया बीबी को अभी बाहर जाने नहीं दिया जा सकता है जब तक रिव्यू पिटीशन और उसके बाद क्या डिसीजन आएगा। तो इसको लेकर वे डरे हुए हैं, बोल भी रहे हैं कि देखिए पहले भी 2 क्रिश्चियन मेन जो थे उन लोगों को ब्लास्फेमी चार्ज लगाया गया था, और उसके बाद उन्हें जब छोड़ा गया तो उसके बाद उनकी हत्या कर दी गई। तो यहाँ तक कि उन्हें डर है कि प्रिजन में भी उनके ऊपर, उनकी वाइफ के ऊपर अटैक हो सकता है। क्वेश्चन आंसर सेशन में हम लोग देख लेते हैं। उज़्बेकिस्तान की कैपिटल क्या है? ताशकेंत। आपको अच्छे से मैप में बताया है। उसके साथ साथ अगल बगल की कंट्री भी याद रखिए। वियतनाम की कैपिटल क्या है, आप कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइए। अभी तक भी अगर आप लोगों में से किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, और दोस्तों को भी बता दीजिएगा ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा पाए। और घंटे का बटन ज़रूर दबा दीजिए ताकि हमारी वीडियो जैसे अपलोड हो आप तक पहुंच जाए। और डिफरेंट वीडियो देखने के लिए हमारे प्लेलिस्ट में जाइए और एंजॉय कीजिए। एक साथ सारा अगर PDF पाना है तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, आपको PDF सारा एक साथ मिल जाएगा। और साफ़ सफाई को देखिए बनाए रखिए, प्लास्टिक का यूज़ कम से कम करें, पेड़ पौधा जब भी मौका मिले तब लगाएं, और लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए कैसा लग रहा है। अच्छा नहीं लग रहा है तो वो भी बताइएगा, लेकिन साथ में ये भी लिखिएगा क्यों अच्छा नहीं लग रहा है। शेयर कीजिए फेसबुक, व्हाट्सएप, जहाँ भी अवेलेबल हैं आप लोग। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।